आज इस वीडियो में हम यही देखेंगे कि पाकिस्तान की आवाम कितनी परेशान है और इसे कितना परेशान किया जा रहा है। वहाँ की सरकार, वहाँ के इमरान खान। देखेंगे पाकिस्तान में तब्दीली किस प्रकार से हुई है। ऐसी तब्दीली की बहन की चूत। इमरान खान चाहते क्या हैं आपसे? यही चाहते हो कि हम कपड़े ना पहने। इमरान खान से प्लेन भी उतरवा लो हमारी। इमरान खान अब दूसरे की सुनते हैं यार, उससे क्या चाहते हैं इमरान खान? क्या रख दिया है तुम्हारे सर पे भाई? ये टोकरा हमारे सिर पे रख दिया, इसकी वाहन को चोट दिया। इतना बड़ा टोकरा ये सिर पे रखो, 2000 रुपए इसका चलाने। गरीब इंसान रोज का कमाने वाला 50 रुपए दिहाड़ी कहाँ जाए? 2000 रुपए कहाँ लाए? माँ जुदाई है तुम्हारी, माँ चोट आगे बहन के लोड़ो। ये देखो तो सही, हेलमेट टूटा हुआ हेलमेट। अब आवाम किसकी परेशान है? प्रधानमंत्री को चोद रहे हैं ये। इमरान खान पाकिस्तान में आया है तब से उसने क्या किया है? इमरान खान जब से आया है इसने आवाम की भेड़ को चोट दिया। सरकार कितनी भीख मांग रही है? गवर्नमेंट तुम्हारी कितनी भीख मांग रही है? कितने कितने रुपए मांग रहे हैं? के लिए एहतियात मांग रहे, भीख मांग रहे। हमारी गवर्नमेंट इतनी गरीब हो चुकी है कि उसको आवाम की भीख की जरूरत है। हर बंदे को बोले 10 रुपए दे दो, 5 रुपए दे दो। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री तुम्हें क्या बना रहे हैं? अरे मिलके हमको पागल बना रहे हैं मादर चौथ के बच्चे। इतने गांड फटी के ये गांड फटी के गांड फटी के गांड फटी के गांड फटी के ये गांड फटी के गांड फटी के इमरान खान ने आपको क्या दिया है भाई? लन दिया, क्या दिया? बैंक का कौन है? अच्छा, एक नया लीडर लेकर आओ इमरान खान की तरह का गैरतमंद इंसान। कैसा लीडर है? कैसा लीडर? ऐसा लीडर? इमरान से बचो, ये यहूदी है बहन चोद, इससे बचो। वोट शेर को दो और लाहौर वालों जागो, इनको छुट्टे मार के भगा दो, लाहौर से निकाल दो। मैं तुझे एक मशवरा देता हूँ, इंडिया में टॉयलेट की बहुत कमी है। तू ऐसा कर, टॉयलेट्स पे पैसे लगा, टॉयलेट्स बनाओ। बता रहे टॉयलेट पे पैसे लगाए हम लोग? टॉयलेट पे हम लगाए? अरे अपने पाकिस्तान देख, पानी भी नहीं गांड धोने के लिए। ये वीडियो देख। इस मुल्क में रे ये बच्चा मेरा पोता, इसकी गांड धोने के लिए पानी नहीं है, चड्डियों से। आप लोग ने देखा गांड धोने के लिए किसके पास पानी नहीं है, ठीक है। मुझे कुछ कहने की जरूरत नहीं है, सब जानते हैं पाकिस्तान कैसा है। भाई इमरान खान का टट्टा है ये, डॉक्टर मुर्गी, ठीक है। ये साले उसके टट्टे भी नहीं है साले, ठीक है ना। ये बहुत बड़ा कमीना इंसान है जो हिंदुस्तान पाकिस्तान करता रहता है अपने चैनल पे बैठ के, और पाकिस्तान हिंदुस्तान को लड़ाता रहता है और फालतू में बकवास करता रहता है। डॉक्टर तुर्की जैसे इंसान इतने जहील और इतनी इनकी औकात नहीं होती कुछ कर ले, मगर ये सोशल मीडिया बकवास करते रहेंगे। सबसे गुजारिश है इस वीडियो को शेयर करिए। इंडिया वाले जरूर शेयर करेंगे, पाकिस्तान वाले पता नहीं शेयर करें या ना करें। इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा।